कोयल की कूके वेरी गुड, बम बंदूके वेरी बैड वेरी बैड। इस समय सुबह के 6 बज रहे हैं और बाई चांस मैं जाग रहा था तो ये मैं मिस नहीं करना चाहता। ये डोरा है, डोरा की जो बांग है वो कितनी सुरीली है आपने सुनी होगी। ये मिली नहीं है, ये स्मोकी है, ये स्मोकी है, छोटी वाली कैट जिसका इलाज चल रहा है पैर का। डोरा की आवाज़ सुनना कितनी सुरीली है। ये यूकी है जो नदी में गिर गया था। ये स्मोकी मिली भी मिल नहीं रही है, मतलब यहीं कहीं होगी। तो बहुत कम उठता हूँ मैं सुबह 6 बजे, तो बड़ा अच्छा लगता है। चलो आपको बाहर का नज़ारा भी दिखा के आता हूँ सुबह 6 बजे का। तो पहले मैं लाइट बंद कर देता हूँ। कुंडी लगा दी है मैंने। अब मैं आपको सुबह 6 बजे का नज़ारा दिखाता हूँ बाहर का। और कमाल की बात ये कि मैंने चश्मा नहीं लगाया हुआ है, तो मुझे भी इतना क्लियर प्रॉपर वो नज़ारा दूर का नहीं दिखेगा। क्योंकि मेरी ना दूर की नज़र कमज़ोर है और बहुत ज़्यादा नहीं। तो ये सुबह 6 बज रहे हैं इस समय। और मैं उठा क्यों मालूम है, मैं जाग रहा था। ये देखो इस समय कोयल की कूके, कोयल की कूके वेरी गुड, बम बंदूके वेरी बैड वेरी बैड। तो देख के बड़ा अच्छा लग रहा है दोस्तों इस समय सुबह के 6 बजे का नज़ारा। क्योंकि मैं खुद बहुत महीनों बाद देख रहा हूँ, क्योंकि मैं सनराइज़ वाली लाइफ नहीं जीता हूँ।
सनसेट वाली लाइफ जीता हूँ। पर ये ना मुझे लगा ये कौन सा यूनिक पक्षी आ गया आज, इसकी आवाज़ तो कभी सुनी नहीं। तो मैं बाहर आया चेक करने, तो वो देखा मैंने कि अरे ये तो डोरा है। डोरा मतलब मैं ये मानता था कि मुर्गियाँ बांग नहीं देती हैं, डोरा बांग नहीं देती, और वो बांग दे रही है। पर अब उसकी बांग कितनी सुरीली है, और डोडो की आपने देखी है बांग, देख रहे हो यहाँ तक डोडो की आवाज़ आ रही है। और काफ़ी उसकी थोड़ी सी ना वो चुभने वाली आवाज़ होती है। सामने पहाड़ पे आप फॉग देख लो। ये डोरा की आवाज़ है। ये वीडियो जब बच्चे देखेंगे ना बड़े हैरान होंगे, क्योंकि वो दिन भर कभी बांग नहीं दी उसने, शाम को कभी बांग नहीं दी, सुबह भी आज ही सोती रोज वहीं है बाहर बालकनी में, पर आज ही हमने सुनी है उसकी वो आवाज़। ये बोट आ रही है एक। अच्छा लग रहा है, पर अच्छा लगने के बावजूद भी मैं रोज़ नहीं उठने वाला, क्योंकि मैं लगभग 2 बजे के आसपास, 2:30 बजे के आसपास सोया था, और 4:30 पौने 5 बजे मैं उठ गया था, मेरी आँख खुल गई थी। और उसके बाद मैं सोया नहीं, क्योंकि एक्चुअली में वो आँखों में थोड़ा सा आई फ्लू का प्रॉब्लम चल रहा था। तो मैंने 2-3 बार उठ के आँखों में छींटे मार दिए, तो पानी के छींटे मारे ठंडे पानी के, उसकी वजह से थोड़ी सी फ्रेशनेस भी आ गई, तो वो आँख लगी नहीं दोबारा। अब मैं बोलूँगा नहीं, आप ज़रा पक्षियों की और मुर्गों की आवाज़ें और भी कोयल की आवाज़ें सुनना। चलो चलो दोस्तों, अब चलते हैं।
ये मिली है।